بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈیئر اسٹوڈنٹس، میں آج آپ کے ساتھ ایک تھریٹیکل سبجیکٹ جو آپ کی انڈرسٹینڈنگ اباؤٹ دی میڈیا پار شاید کلیئر کرے، اس کے حوالے سے آج میں ڈسکشن کروں گا. میرا آج کا جو ٹاپک آف ڈسکشن بن رہا ہے وہ ان فیکٹ بن رہا ہے کہ سیٹنگ دی گلوبل نیوز ایجنڈا. ان فیکٹ یہاں پر جو ہمارے پاس اہم تھریٹیکل فاؤنڈیشن جو تھیوری پرووائڈ کر رہی ہے وہ ہے ایجنڈا سیٹنگ، رول آف میس میڈیا. میں اس حوالے سے آج ڈسکشنز کا آپ کے ساتھ آغاز کروں گا. یہاں پر اس ڈسکشنز میں آپ بہت ساری اپروچز جو کہ میس کمیونیکیشن کے جو انفلوئنس ہے ماسز پر اس کے حوالے سے ہوں گی. میس میڈیا کس طریقے سے سوسائٹیز اور انڈیویژولز کو افیکٹ کرتے ہیں اس کے حوالے سے ہماری ڈسکشنز ہوں گی. مختلف جو تھریٹیکل انڈر پننگز آن دی رول آف میس میڈیا ٹو سیٹ دی ایجنڈا ان دا مائنڈز آف دا پیپل ان دا سوسائٹی اوور آل، اس حوالے سے کیا رول میڈیا پلے کرتا ہے، میں ان تھریٹیکل انڈر پننگز کو آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. انٹرنیشنل کمیونیکیشن کس طریقے سے انٹرنیشنل لیول پہ ایجنڈا سیٹ کرتا ہے اور مختلف ایشوز کو جن کی ہو سکتا ہے کہ سگنیفیکینس یا جن کی سیلینس جو ہے وہ اتنے ہائیسٹ لیول کی نہ ہو، اتنا ڈیزرو نہ کرتے ہوں میڈیا کی کوریج کو جتنا کہ میس میڈیا ان کو دے رہا ہوتا ہے، اس سے یہ ہوتا ہے کہ جو عام لوگ یا پوری دنیا جو ہے وہ اسے خاص ایشو پر سینسٹائز ہو جاتی ہے، ان کے پاس زیادہ انفارمیشن ملنا شروع ہو جاتی ہیں، وہ اس ایشو کو جو کہ میڈیا امپورٹنٹ کنسیڈر کر رہا ہوتا ہے اس کو وہ بھی امپورٹنٹ کنسیڈر کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو میس کمیونیکیشن اور پھر اس کے ساتھ ساتھ انٹرنیشنل کمیونیکیشن کے پرسپیکٹو میں وی نیڈ ٹو نو دس تھنگ کہ ایجنڈا سیٹنگ رول آف میس میڈیا کیا ہو سکتا ہے، اس کے حوالے سے ہم آج ایک ڈسکشن کا آغاز کرتے ہیں. اور مجھے یقین ہے کہ یہ آپ تھیوری آپ کی نظر سے پہلے بھی گزر چکی ہوگی جس کو ایجنڈا سیٹنگ ریسرچ کہتے ہیں یا ایجنڈا سیٹنگ ہائپوتھیسس کہتے ہیں. میں آج آپ کے ساتھ اس پہ تھوڑی سی ڈیٹیل میں ڈسکشن کروں گا. آئی ول ناٹ گو ان ٹو ڈسکسنگ دا تھنگز دیٹ یو آلریڈی پرابلی نو، آئی مین دا مین تھیم، مین لائن فار ایجنڈا سیٹنگ ریسرچ، اس کے حوالے سے میں شاید ہو سکتا ہے کہ آپ کے ساتھ آج ڈسکشن نہ کروں. میں اس پہ کچھ اوپینینز آپ کو دینا چاہوں گا کہ جو رول آف میس میڈیا ان سیٹنگ دی ایجنڈا جو ہے وہ کیا ہو سکتا ہے، اور اس کے حوالے سے ہم تھوڑا سا یہ بھی دیکھنے کی کوشش کریں گے کہ اس پہ اگر کوئی کانٹریری تھاٹس اویلیبل ہیں تو وہ کیا ہیں. تو آغاز کرتے ہیں اپنی ڈسکشن کا آن دی ایجنڈا سیٹنگ رول آف میس میڈیا. ڈیئر اسٹوڈنٹس، آپ اگر تھوڑا سا ریکال کریں تو یو پرابلی ہیو گون تھرو دس اپروچ ارلیئر ایز ویل، دیٹ واز ٹاکنگ اباؤٹ دی رول آف میس میڈیا ان سیٹنگ دی ایجنڈا ان دا مائنڈز آف دا پیپل، وچ واز پرائمریلی گیون بائی میکس ویل میک کام اور ڈونلڈ شو نے سم ٹائم ان 1960s. دے ان فیکٹ ور کنڈکٹڈ ریسرچ آن دس سبجیکٹ ان دی یونائٹڈ اسٹیٹس، ویئر ان فیکٹ دے کنڈکٹڈ ملٹیپل ٹیئر ریسرچ ویئر دے ہیڈ سین دیٹ ہاؤ میڈیا آر کورنگ ویریئس ایشوز ان دیئر کانٹینٹس اینڈ وٹ سگنیفیکینس اینڈ وٹ سیلینس وٹ امپورٹینس دے ہیو گیون ٹو دا ویریئس ایشوز. تو جو میڈیا جس طریقے سے ایشوز کو پرائیورٹائز کرتا ہے، اس پرائیورٹائزیشن کو انہوں نے آبزرو کرنے کی کوشش کی، اور پھر اس کے بعد انہوں نے یہ دیکھنے کی کوشش کی کہ ہاؤ ڈو پیپل، آئی مین دوز ہو ریڈ اینڈ کم اکراس دا میڈیا کانٹینٹس، دے گیٹ ایکسپوز ٹو دا میڈیا، جو مختلف آؤٹ لیٹس میڈیا کے ہو سکتے ہیں، الیکٹرانک میڈیا، پرنٹ میڈیا. تو جب یہ ریسرچ ہو رہی تھی، کنڈکٹ کی جا رہی تھی، انفیکٹ اس وقت الیکٹرانک میڈیا ادر دین ریڈیو کوئی بہت امپورٹنٹ رول ان سوسائٹیز کے اندر یا پوری دنیا کے اندر اس وقت پلے کرتا ہوا نظر نہیں آ رہا تھا، لیکن آف کورس پرنٹ میڈیا واز ان فیکٹ ا ویری امپورٹنٹ کمپوننٹ میڈیا میں، جس کے تھرو لوگ انفارمیشن لے رہے تھے. اور 1960 کو اگر آپ دیکھنے کی کوشش کریں تو دنیا کے اندر بہت ساری اپیولز بھی اس دوران میں نظر آ رہی تھیں. آپ کو جو گلف کے اندر اسرائیل اور گلف وار ہے یا عرب وار ہے، وہ بھی آپ کو اس دور کے اندر نظر آ رہی ہے. اس دور کے اندر آپ کو انڈیا اور چائنا کے درمیان میں بھی وار ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اس دور میں آپ کو پاکستان اور انڈیا کے دوران میں بھی وار ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اس دور کے اندر آپ کو امریکہ اور ویتنام کی جو صورتحال ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے. امریکہ کی جو انگیجمنٹ مختلف اور ممالک کے اندر ہیں وہ بھی آپ کو اس ٹائم کے اندر نظر آ رہی ہیں.
اس کے علاوہ جو اکنامک افیئرز پالیٹکس سے ہٹ کے اگر ہم دیکھیں تو اکانومی کے حوالے سے بھی بڑی اہم ڈیولپمنٹس دنیا کے اندر نظر آ رہی تھیں، ٹیکنالوجیکل ڈیولپمنٹس بھی دنیا کے اندر ہو رہی تھیں، انڈسٹریلائزیشن پروسیس بھی دیٹ واز آلسو ایٹ دا بوم، تو اس کے جو اثرات تھے وہ بھی دنیا پہ پھیل رہے تھے، اور پلس انٹرٹینمنٹ کے حوالے سے بھی ایک طرح سے آپ دیکھ سکتے تھے کہ میڈیا اس دور کے اندر بہت تیزی سے اوپر آ رہا تھا. ان فیکٹ دیر ور ملٹیپلسٹی آف دا ویریس امپورٹنٹ تھنگز دیٹ ور دیئر ان دا ہول سسٹم اینڈ میڈیا ور ان فیکٹ فوکسنگ آن آل آف دیم ود ویئرنگ ڈگری آف یو سی اٹینشن. تو اب اس کے حوالے سے جو اسٹڈی کیا گیا جس کو شاہ نے اور میکم نے دیکھنے کی کوشش کی وہ یہ کہ میڈیا کس طرح سے کن ایشوز کو زیادہ سگنیفائی کرتا ہے، کن ایشوز کو زیادہ سیلینس دیتا ہے، زیادہ امپورٹنس دیتا ہے. جب اس کو انہوں نے کیا تو دے لسٹڈ سم آف دا آئٹمس جس میں ان کو نظر آیا کہ میڈیا بہت زیادہ ان پہ فوکس کرتا ہوا ہے، یا ایک طرح سے ان کو بینر ہیڈ لائنس کی صورت میں نیوز پیپرز میں دے رہا ہے، زیادہ اسپیس دے رہا ہے، ان کی پرومیننس جو ہے وہ کوئی میڈیا بہت زیادہ فارم کے اندر دے رہا ہے. تو جتنی پرومیننس ان ٹرمز آف کوریج، ان ٹرمز آف پلیسمنٹ آف دا نیوز، ان ٹرمز آف ادر ٹریٹمنٹ جو ہو سکتی ہے پرنٹ میڈیا کے حوالے سے، جو میڈیا دے رہا ہے مختلف ایشوز کو، ان کو جب دیکھا کہ یہ ایشو فار انسٹنس کہ میں اگر آپ کو اس لحاظ سے دکھاؤں کہ ڈیفینس ایشو از کنسیڈر ٹو بی ایز دا ٹاپ موسٹ پریورٹی آف دا میڈیا، آئی مین وٹ ایور دیٹ ہیز ٹو ڈو سم تھنگ وتھ ڈیفینس، دس از پٹ آلویز آن دی ایجنڈا نمبر ون آف دا میڈیا. سملرلی اگر اکنامک افیئرس کے حوالے سے کوئی ایشوز ہیں تو میڈیا آر گیونگ آر ٹرائنگ ٹو پرائیورٹائز دیٹ ایز دی سیکنڈری ون. سملرلی تھرڈ لیول پہ ہو سکتا ہے کہ وہ جو انٹرنل پالیٹکس کے ایشوز ہیں ان کو میڈیا کور کر رہے ہو. اگر ہم ان تین ایشوز کو اگر ہم دیکھنے کی کوشش کریں تو میڈیا ان کو اس طریقے سے ترتیب وار ان کو پرائیورٹائز کر رہے تھے کہ سب سے امپورٹنٹ ایشو ان کے لیے ڈیفینس بن رہا تھا، اور دوسرے نمبر پہ ان کے پاس اکنامک افیئرز آ رہے تھے، اور تیسرے نمبر پہ انٹرنل پالیٹکس آف دا کنٹری آ رہا تھا. جب یہ تین اتنے ایک طرح سے میڈیا کی جو فوکس تھا وہ اس پرائیورٹی کے ساتھ آ رہا تھا، تو دین دے ٹرائی ٹو سی دیٹ ہاؤ ڈو پیپل تھنک اباؤٹ دیز تھری ایشوز، ویدر دیر از سارٹ آف کورسپونڈنس ان ٹرمز آف دی کائنڈ آف سگنیفیکینس دیٹ دا میڈیا آر گیونگ ٹو آل دیز تھری ایشوز اینڈ دی کائنڈ آف اٹینشن دیٹ دا پیپل آر پیئنگ ٹو دیم. اب لوگوں کی اٹینشن اور لوگوں کی نظر میں کون سا ایشو کتنا امپورٹنٹ ہے اس کو جب دیکھنے کی انہوں نے کوشش کی تو دے ہیو فاؤنڈ کہ دیر از اے ویری گریٹر ڈگری آف کورسپونڈنس ان دی کائنڈ آف یو سی دی امپورٹنس اینڈ دی سیلینس دیٹ دا میڈیا آر گیونگ دیٹ واز میچنگ ود دی کائنڈ آف سگنیفیکینس اینڈ سیلینس دیٹ دا پیپل وار گیونگ ٹو ویریس ایشوز. تو اٹ واز ناٹ آل ٹوگیدر ون ٹو ون، بٹ اٹ واز a very greater degree of جسے آپ کہہ سکتے ہیں correspondence. جن ایشوز کو لوگ امپورٹنٹ کنسیڈر کرتے تھے وہ بیسیکلی اس لیے امپورٹنٹ کنسیڈر کر رہے تھے کہ میڈیا ان ایشوز کو امپورٹنٹ کنسیڈر کر رہا تھا. تو ان فیکٹ دیٹ واز اے ٹائم وین دے اسٹارٹڈ تھنکنگ اباؤٹ دیٹ آفٹر سم ٹائم دی ایجنڈا آف دا میڈیا بیکمز دی ایجنڈا آف دا پبلک، آئی مین دا پیپل پرائیورٹائز دی ایشو اکارڈنگ ٹو دی پرائیورٹائزیشن آف دا میڈیا. ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہاں پر یہ بات بڑی واضح ہو کے ہمارے سامنے آتی ہے کہ میڈیا ایک بہت اسٹرانگ انسٹیٹیوشن کے طور پر، بڑے اسٹرانگ اور پاورفل انسٹیٹیوشنس کے طور پر ہمارے معاشروں میں، ہمارے سوسائٹیز میں ہمیں اپیئر ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. انفیکٹ جب ہم ایجنڈا سیٹنگ تھیوری کی بات کرتے ہیں یا ایجنڈا سیٹنگ کے حوالے سے ہم میڈیا کے رول کی جب بات کرتے ہیں تو یہ بات سگنیفائی کرتی ہے کہ میڈیا کا جو پاورفل رول سوسائٹی کے اندر ہے وہ ان فیکٹ لوگوں کو مجبور کرتا ہے کہ وہ ان ایشوز کے حوالے سے اس طرح سے سوچیں اور اس طریقے سے ان کو سگنیفیکینس دیں جتنی کہ میڈیا دے رہا ہے. اب یہاں پہ یہ بات ہمارے لیے بڑی اہم ہے سمجھنا کہ کیا میڈیا جس طریقے سے کسی ایک ایشو کو امپورٹنٹ کنسیڈر کر رہا ہے یہی انف ہے ماسز کے لیے کہ وہ بھی ان کو اسی طریقے سے ہی امپورٹنٹ کنسیڈر کریں، یا اس کے ساتھ جو دوسری ٹیگ لائن میں اگر آپ کو دوں تو کیا اس پہ یہ بھی دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کیا لوگ اس طریقے سے ہی ان ایشوز پہ سوچیں جس طریقے سے میس میڈیا ان پہ میس میڈیا سوچ رہا ہے، یا میس میڈیا جس طریقے سے اپنی اوپینین دے رہا ہے اس سبجیکٹ پہ. فار انسٹنس، دس از رائٹ دیٹ ڈیفینس از ون آف دی ٹاپ پرائیورٹی ایریا فار دا میڈیا اینڈ سو ڈو پیپل کنسیڈر اٹ ایز اے امپورٹنٹ ایریا. اب دونوں کے درمیان میں ایک طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ون ٹو ون کارسپونڈنس تو موجود ہے. آئی مین وٹ ایور دی سگنیفیکینس دیٹ دا میڈیا آر گیونگ ٹو دی ایشو آف ڈیفینس،
The same is being given by the people. Now the question arises that what kind of discourses and narratives are available in the media about the issues related to defense? The same kind of narratives and discourses are available in the masses are as well? Probably this is a question. Here probably we would not see 100% correspondence or one-to-one correspondence between the two, I mean the media and the public. मीडिया का यहाँ पे ये रोल तो सिग्निफाई होता हुआ हमें बड़े क्लियरली नजर आ रहा है कि लोग भी उन इश्यूज को इंपॉर्टेंट कंसीडर कर रहे हैं जिनको मैस कम्युनिकेशन या मीडिया ऑफ मैस कम्युनिकेशन जो है वो इंपॉर्टेंट कंसीडर कर रहे हैं. लेकिन क्या वो डिस्कोर्सेज जो मीडिया अपने कंटेंट्स के अंदर दे रहे हैं उस किस्म के डिस्कोर्सेज क्या मासेस भी कैरी कर रहे हैं या उनके लिए डिस्कोर्सेज की नेचर थोड़ी सी डिफरेंट है? That is always a question, and still that appears to be a question because it is not the media that plays an important role in the society, in the lives of the people. Rather, there are other factors as well. I mean, my own training, my education, my age, and probably the people, those who are around me, my family, my significant others, my generalized others. ये तमाम चीजें, in fact, मुझ पे एक वक्त में असरअंदाज होती है दैट हेल्प मी फॉर्म माय ओपिनियन अबाउट एन इशू. हो सकता है कि मैं उन इश्यूज को डिस्कस कर रहा हूं जिन इश्यूज को मीडिया इस वक्त मेरी डिस्कशन में या मेरी टेबल पे मेरी प्लेट में रखता है कि आप इन इश्यूज को आज डिस्कस करें. तो डिस्कशन हो सकता है मेरी उन्हीं पे हो जिन पे मीडिया चाह रहा है, लेकिन उन डिस्कशन की नेचर कैसी हो इस पे मल्टीपल फैक्टर्स चूंकि इन्वॉल्व है. तो रोल ऑफ मीडिया इस हवाले से अभी भी मैं समझता हूं कि रीअसेस करने की जरूरत है. क्या ऑल पावरफुल मीडिया का कॉन्सेप्ट जिसमें हम पूरे तरीके से मीडिया की जो शॉवरिंग है इंफॉर्मेशन की हम उसमें पूरी तरीके से आप कह सकते हैं कि वो हमें स्वे अवे करती है अपनी लाइन में उस स्ट्रीम में हमें रखती है या हमारे कोई अपनी अप्रोचेस भी उस पर हो सकती हैं. बट वन थिंग इज ऑफ कोर्स वेरी एविडेंट विच इज वेरी क्लियर और एजेंडा सेटिंग रिसर्च उसको इनफैक्ट सपोर्ट कर रही है, वो ये कि आफ्टर सम टाइम जो एजेंडा ऑफ द मीडिया होता है जिस तरीके से कोई मीडिया जिस चीज को प्रायोरिटाइज कर रहा होता है मसेज भी इश्यूज को उसी तरीके से ही प्रायोरिटाइज कर रहे होते हैं और एक तरह से मसेज का एजेंडा या पब्लिक का जो एजेंडा है इनफैक्ट दिस इज एन एजेंडा विच हैज बीन टेकन फ्रॉम द मीडिया. हम शायद अपने जो पर्सनल लाइफ्स के अंदर हमारी जो अपनी प्रायोरिटीज हैं वो शायद को बहुत ज्यादा रोल प्ले नहीं कर रही. मीडिया की जो प्रायोरिटाइज अप्रोचेज हैं हम उनको फॉलो कर रहे होते हैं. दैट इंडिकेट्स दैट मीडिया इनफैक्ट आर वेरी पावरफुल इंस्टीट्यूशन दैट आर प्लेइंग वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन आवर लाइव्स एज वेल. तो उसकी वजह से नजर ये आता है कि इंडिविजुअल्स जो है उन्हीं इश्यूज को इंपॉर्टेंट और प्रायोरिटी पे ले रहे होते हैं जिनको मैस मीडिया ले रहा होता है. आमतौर पर ये बात भी हमारे सामने नजर आती है कि जिस तरीके से मीडिया ने किसी एक इशू को फ्रेम किया है ऑडियंस भी उन इश्यूज को उन्हीं फ्रेम्स के अंदर ही देखने की कोशिश कर रहे होते हैं. हम पहले इस प्रोचेस पे ज़्यादा एक तरह से थ्योराइजेशन हुई हैं, ज़्यादा इस पे बातें हुई हैं कि मीडिया आर इनफैक्ट पेइंग आर लेस अटेंशन टू सम ऑफ द एरियाज या एक तरह से उनका फोकस वो कोई ज़्यादा नहीं है तो मासेस भी उन चीज़ों को कम फोकस देती हैं. पहले इस हवाले से बात हो रही थी और दूसरा इस लेवल पर डिस्कोर्सेज अवेलेबल थे कि मीडिया का एक पैसिव रोल है विच इज सपोज टू कन्वे सिंपली द इंफॉर्मेशन दैट दे कम अक्रॉस. जो इंफॉर्मेशन उनके सामने आती है कोई इवेंट उनके पास जिसको वो कवर करने के लिए जा रहे हैं जर्नलिस्ट वगैरह वो जब जिस एक इवेंट को देखते हैं तो उस इवेंट की जो डिटेल्स हैं दे कन्वे दोज डिटेल्स टू द मासेस विद द सेम वे विद द सेम फैशन. ये आप कह सकते हैं कि एक अप्रोच एग्जिस्ट करती थी. लेकिन जब मैकम ने और शाह ने जब ये रिसर्च की और फिर बाद में भी इस पे थ्योराइजेशंस रही हैं. फॉर इंस्टेंस इन 2002 जो उनकी ये रिसर्च अपीयर हुई है वो वहां पे ये कह रहे थे कि दिस सीम्स टू बी वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट फंक्शंस ऑफ द मीडिया टू प्ले द एजेंडा सेटिंग रोल. मीडिया जो है उसका जो एजेंडा सेटिंग फंक्शन है दैट प्रॉब्ली डोमिनेट्स ओवर इट्स अदर रोल्स जो हमें एक तरह से ट्रेडिशनल वे में नजर आता है कि मीडिया इन्फॉर्म भी करता है, मीडिया गवर्नमेंट को अकाउंटेबल भी करता है, मीडिया कल्चरल ट्रांसमिशन भी करता है, मीडिया एजुकेट भी करता है. तो नजर ये आ रहा है कि मीडिया जो है वो न सिर्फ सिर्फ ये काम कर रहा है कि जिसमें वो इन्फॉर्म्ड सिटीजनरी पैदा कर रहा है, वो मासेस के अंदर उसका जो एजेंडा सेटिंग फंक्शन है दैट सीम्स टू हैव एन ओवरराइडिंग इफेक्ट्स ओवर द अदर फंक्शंस इन द सोसाइटी और द अदर फंक्शंस दैट द मीडिया आर प्लेइंग इन अ सोशल सिस्टम.
तो ये अपनी थ्योराइजेशंस को फिर फर्दर भी रीफ्रेस करते हुए आज इस पॉइंट पे आए हुए हैं कि जेंडर सेटिंग फंक्शन जो है मीडिया का, वो एक इंपॉर्टेंट फंक्शन के तौर पर हमारे सामने नजर आता है। अब थोड़ा सा जरा इस चीज को कंट्रास्ट में लेके आए, जो अभी थोड़ी देर पहले मैं आपको कह चुका हूं कि अर्लियर मीडिया वाज थॉट टू बी द इंस्टीट्यूशंस दैट आर सपोज्ड टू कन्वे सिंपली द इंफॉर्मेशन टू द मासेस, दे कम अक्रॉस द इंफॉर्मेशन दैट आर देयर इन द सोसाइटी एंड दे सिंपली पैक देम इन सॉर्ट ऑफ एनवेलप्स एंड देन ड्रॉप इट इन द माइंड्स ऑफ द पीपल। नो, दिस डजंट सीम टू बी प्रॉब्ली द केस व्हेन वी डिस्कस द इश्यूज रिलेटेड टू एजेंडा सेटिंग, जहां पर मीडिया का रोल जो है ना वो बड़ा डिफरेंट फॉर्म के अंदर नजर आ रहा है। मैंने अगर इस बात को जब कह रहा था तो एक लफ्ज इस्तेमाल किया था कि मीडिया जो है वो डिफरेंट फ्रेम्स किसी भी इवेंट के हवाले से वो इन द माइंड्स ऑफ द पीपल फिक्स कर रहा होता है। इस चीज को जो है वो इनफैक्ट एक बड़ी खूबसूरत थ्योराइजेशन के साथ वॉल्टर लिपमैन भी बहुत पहले, आई एम टॉकिंग सम टाइम मिड 20s, 1920s की मैं आपको बात कर रहा हूं, कि जब वो ये बात कर रहा था कि मीडिया का जो फंक्शन है वो इनफैक्ट इज नॉट जस्ट अ फंक्शन जहां पर वो किसी चीज को हम तक कन्वे कर रहा होता है, बल्कि वो एक तरह से जो मासेस के जो दिमाग हैं उनके अंदर एक तरह से एक पिक्चर जो है वो फिक्स करने की कोशिश कर रहा होता है। वो जो इंटरनली इंसान की जो कॉग्निशन है उसके अंदर जो मुख्तलिफ परसेप्शंस किसी एक इशू के हवाले से हो सकती हैं उनको वो फ्रेम कर रहा होता है मीडिया। तो मीडिया आर नॉट जस्ट कन्वेइंग इंफॉर्मेशन टू अस, रादर दीज आर पेस्टिंग द पिक्चर्स ऑफ द वेरियस इवेंट्स इन द माइंड्स ऑफ द पीपल। मेमोरी के ऊपर चीजें जो है ना वो एक खास तरतीब के साथ जो है वो मीडिया प्लेस कर रहा होता है, और इंडिविजुअल्स जो है वो उन चीजों को एक प्रॉपर प्लेसमेंट के साथ तो शायद रख रहे होते हैं, लेकिन पिक्चर क्या रखनी है इसका डिसीजन जो है वो मैस मीडिया कर रहे होते हैं, इसका डिसीजन जो है वो मैस कम्युनिकेशन के जो इंस्टीट्यूशंस हैं वो कर रहे होते हैं। तो दिस वाज नॉट समथिंग व्हिच हैज बीन सेड सम टाइम इन 1960s बाय मैकॉम एंड शॉ, रदर दिस वाज बीइंग सेड बाय वॉल्टर लिपमैन इवन सम टाइम मिड 1920s, उस वक्त भी ये बात की जा रही थी। अब यहां पे मैं इसमें अगर आपके साथ थोड़ी डिटेल में जाऊं तो कुछ और इसमें ऐड करते हुए मैं साथ चलूंगा कि जब वॉल्टर लिपमैन फ्रेम्स की बात कर रहा था, पिक्चर्स की बात कर रहा था जो इंसानी दिमाग के अंदर मैस मीडिया फिक्स करते हैं, इसमें जो फिक्सेशन ऑफ पिक्चर्स होती है वो किस प्रोसेस के तहत होती है, उस पर फर्दर क्या थ्योराइजेशंस हैं, मैं चाहूंगा कि इस पर भी थोड़ी सी लाइट डालते हुए इस डिस्कशन को आगे लेके बढ़ूं। इसी डिस्कशन में अगर आप थोड़ा सा मजीद जाए तो इनफैक्ट जब भी कोई चीज एक इंडिविजुअल रिसीव करता है थ्रू एनी मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन, वेदर दिस इज न्यूज़पेपर, रेडियो, टेलीविजन, इंटरनेट या कोई भी ऐसी चीज हो जो एक मीडिया की फॉर्म में हमारे पास इंफॉर्मेशन कम्युनिकेट कर रहा है, तो देर आर इनफैक्ट इनसाइड जिसे आप कह सकते हैं कि पिक्चर्स होती हैं हर इंसान के दिमाग के अंदर, ये पिक्चर्स या हर इंसान के अपने जो एक्सपीरियंसेस हैं ये कुछ आपके परसेप्शंस डेवलप कर रही होती हैं, इनको हम आमतौर पर कहते हैं इंटरनल रेफरेंसेस, यानी आपके अपने जो एक्सपीरियंसेस हैं, आपकी एजुकेशन, आपकी एफिलिएशन, आपकी सोशल आइडेंटिटी, आपकी कोई कास्ट भी है, आपकी कोई पॉलिटिकल और कल्चरल और सोशल और नेशनल अटैचमेंट्स भी हैं, एफिलिएशंस भी हैं, ये सारे के सारे इनफैक्ट एक खास किस्म की जो ओपिनियंस हैं वो मुख्तलिफ इश्यूज पे एक तरह से जनरेट करके आपके दिमाग के अंदर वो प्लेस की हुई होती हैं। अब समथिंग विच इज कमिंग फ्रॉम द आउटसाइड सोर्स, नाउ द मीडिया इज इनफैक्ट द आउटसाइड सोर्स, नाउ मीडिया जो एक तरह से जो रेफरेंस दे रहा है, मीडिया जिस पिक्चर को आपके दिमाग में, जिसको आपके दिमाग की जो स्लेट है, जो कॉग्निशन है, उस पर जब प्लेस करने की उसकी कोशिश की जा रही है, तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट टू सी दैट व्हाट काइंड ऑफ पिक्चर इज ऑलरेडी एग्जिस्टिंग अबाउट दैट पर्टिकुलर इवेंट, अबाउट दिस पर्टिकुलर सब्जेक्ट। तो वो इनफैक्ट जो मीडिया की एक्सटर्नल जो इसे आप कह सकते हैं कि जो इन्फ्लुएंस आया है, जो एक्सटर्नल जो रेफरेंस आया है, वो आपके इंटरनल रेफरेंस के साथ कितना करस्पॉन्ड कर रहा है। मोर यू कैन से मोर द करस्पॉन्डेंस बिटवीन द मीडिया पिक्चर एंड द पिक्चर इन द माइंड ऑफ द पीपल, मोर द रीइंफोर्समेंट, यानी आप ये समझ सकते हैं कि आपकी ओपिनियन उस एक खास इशू पर रीइंफोर्स होगी, जबकि अगर कोई कॉन्फ्लिक्टिंग चीज अगर आ रही है, आई मीन द पिक्चर दैट इज अवेलेबल इन योर माइंड अबाउट दैट पर्टिकुलर सब्जेक्ट एंड द काइंड ऑफ थिंग दैट द मीडिया आर गिविंग, देन देयर इज ऑफ कोर्स अ सॉर्ट ऑफ आर्गुमेंट दैट यू डेवलप विद द मीडिया, और जो इंटरनली आप एक तरह से एक प्रोसेस ऑफ
फिक्सिंग दिस प्रॉब्लम जब आप जाते हैं तो वो फिर अल्टीमेटली रिजल्ट करती है किसी किस्म के सिंथेसिस में, और उसके बाद एक नई पिक्चर हो सकता है कि इंडिविजुअल उभारने के काबिल हो जाए. तो दिस इज ऑल इन फैक्ट द काइंड ऑफ साइकोलॉजिकल थिंग दैट एवरीबॉडी हैज टू गो थ्रू एवरी डे ऑलमोस्ट, बिकॉज योर पिक्चर्स इन माइंड, योर ओरिएंटेशंस अबाउट द सब्जेक्ट, योर नॉलेज अबाउट द वेरियस इवेंट्स, वो इनफैक्ट अफेक्ट हो रहे होते हैं बाय द काइंड ऑफ थिंग दैट यू आर एक्सपोज टू ऑन मीडिया. और एक तरह से हर वक्त एक डायलॉग किसी सिचुएशन पैदा होती रहती है, और इंडिविजुअल्स उन डायलॉग से कुछ डिस्प्यूट्स भी जनरेट कर रहा होता है, और इन डिस्प्यूट्स को मुख्तलिफ टाइम्स के अंदर मुख्तलिफ तरीकों से उन डिस्प्यूट्स को रिजॉल्व भी कर रहा होता है, बिकॉज एवरी इंडिविजुअल हैज टू लिव इन अ सेटिस्फाइड स्टाइल सो दैट वो एक कंफर्टेबल स्टाइल के अंदर रह सके, बिकॉज के नॉर्मली हर किस्म की इंफॉर्मेशन पे इस किस्म की जो डिस्क्रिपेंसीज हैं वो हमें पाई जा रही होती हैं, जिसको फेस्टिंगर डिसोनेंस का नाम भी दे रहा होता है कि जो कुछ आपके एटीट्यूड्स की फॉर्म में आपके पास अवेलेबल है, समथिंग इफ इज कमिंग इन इन सॉर्ट ऑफ कॉन्फ्लिक्ट विद द काइंड ऑफ एटीट्यूड्स यू हैव, जो एक्सटर्नल है उनके साथ कॉन्फ्लिक्ट में आ रहे हैं, तो दैट विल क्रिएट डिसोनेंस, और उस डिसोनेंस को आपने रिजॉल्व करना है so that you should appear to be a satisfied, a content and a very normal person. So in fact ye pura process in fact har individual har waqt mukhtalif events ke wale se uske zehen mein aate rehte hain, aur unko ek resolve karne ka ek natural mechanism har insaan ke andar maujood hai. For instance main agar aapko thodi der ke liye agar ye kahun ki koi ek american news channel hai wo aapko koi ek news afghanistan ke hawale se deta hai, तो अब आपकी कोई अपनी एफिलिएशंस भी होंगी इस कंट्री के साथ, इनके लोगों के साथ, या इस सोसाइटी के साथ. जो न्यूज़ दी जा रही है उसके कंटेंट्स में भी सम हाउ डिफरेंट देन द काइंड ऑफ एफिलिएशंस यू हैव विद दिस कंट्री एंड द पीपल ऑफ दिस लैंड. तो उसके साथ जब एक तरह से कॉन्फ्लिक्ट में आएगी तो इट इज नॉट ऑल टूगेदर दैट यू विल बी रिजेक्टिंग द काइंड ऑफ रिपोर्ट दैट द मीडिया आर प्रोड्यूसिंग, रादर यू विल बी ट्राइंग टू कम टू दैट पोजिशन वेयर यू आर पुटिंग द थिंग्स in a shape which are supposed to be an information in your mind, supposed to be providing you a sort of ground of analysis, lekin sath sath aap apne aap ko us point pe bhi leke ja rahe hote hain jahan par in dono ko ek tarah se synthesize karke ek aisi form ke andar laya jaye jahan par aap ek opinion form karne ki position mein aa sake. So in fact that happens everywhere and every time. To ye ek jise aap keh sakte hain ki ek cheez ek indication ke taur par hamare samne aati hai कि वट एवर इज कमिंग फ्रॉम द मीडिया, वेदर दिस इज इन शेप ऑफ सेलियंस ऑफ एन इशू, वेदर दिस इज रिलेटेड टू सम सॉर्ट ऑफ इंफॉर्मेशन दैट आर एग्जिस्टिंग इन द न्यूज कॉन्टेंट, और वो आप तक जब पहुंचती हैं तो यू सिंपली डू नॉट रिसीव दैम द वे द मीडिया आर गिविंग, रादर यू काउंटर दैम एज वेल, बिकॉज यू हैव ऑल्सो समथिंग ऑलरेडी बिल्ट अप इन योर माइंड. और मीडिया की तरफ से जो कुछ आ रहा है वो अगर उससे मुख्तलिफ है तो यू प्रोसेस इन अ डिफरेंट वे. मैं आपको थोड़ा सा मजीद आगे ले जाता हूं, और इसी थ्योराइजेशंस पे हम जरा थोड़ा सा मजीद रहते हैं, जिसको एजेंडा सेटिंग रोल ऑफ मैस मीडिया के हवाले से बात करें. इस पे बर्नार्ड कोहन ने, जो कि एक पॉलिटिकल साइंटिस्ट है इनफैक्ट, उसने एक बड़ी खूबसूरत थ्योराइजेशन दी है. मैं वो अल्फाज आपके सामने जो कि बर्नार्ड कोहन के ही हैं वो आपके साथ पेश करता हूँ, शेयर करता हूँ आपके साथ. वो बर्नार्ड कोहन ये कहता है कि मीडिया डू नॉट टेल यू व्हाट टू थिंक but media tell you what to think about. ab ye jo statement hai which has been given by Bernard Cohen, wo ye keh raha hai ki ye zaruri nahi hai har waqt ke media aapko ye bataye ki kis issue par kis tarah se soch raha hai. media do not tell you what to think. i mean this is not in fact the primary function that the media are supposed to perform. ab main aapko pehli baat to ye bata dun ki this statement is in fact given in the perspective of agenda setting role of the media. yahan par hum isko agar agenda setting role ke perspective ke ilawa agar is statement ko dekhne ki koshish karenge to probably there would be then a lot many objections, but we have to see it in the perspective of the agenda setting role of mass media, jahan par media ka role ye nahi hai ki what to think, yani kis cheez pe socha jaye, kya socha jaye. media in fact is least concerned with this, but what to think about, किस चीज के मुतालिक सोचा जाए, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. अब यहां पर इसका मतलब यह हुआ कि किस इशू को प्रायोरिटाइज करते हुए टॉप मोस्ट इशू के तौर पर मैं कंसीडर करके उस पर अपनी थिंकिंग प्रोसेस शुरू करता हूं, तो दैट इज इन फैक्ट
the kind of influence of the media that we can observe in the perspective of agenda setting research. But the main question that in what way we have to think about that issue, that probably media are not contributing much on them. I mean, kis tarike se us ek issue ke mutalik sochu, ho sakta hai ki media yahan pe media ki jo effects hain usme limitations available hon, usme problems available hon. Lekin is cheez mein hame problems kam nazar aate hain ki kis issue ko hum sabse important issue consider kare. Main aapko thodi si example is hawale se apni jo is waqt ki contemporary times chal raha hai, isme se agar aapko dene ki koshish karu ki kuch pichle der se child abuse ke hawale se bahut zyada cases hame TV pe report hote hue nazar aa rahe the. So wherever you go, you will see the people are talking about the issues of child abuse. Aur Karachi ke halaat ko agar aap thode se dekhen ki wahan par media mein bade heavily in issues pe report kiya ja raha hai ki Karachi ke halaat kharab hain, rozana wahan par bahut zyada casualties ho rahi hain, ek law and order situation is in problem. Jab media is pe overwhelmingly isko cover karna shuru karta hai, to people start talking about things like that. Ab issue ye hai ki un cheezon pe log soch to rahe hain, un cheezon pe log baat to kar rahe hain, lekin kin pehray mein baat kar rahe hain, kin context mein baat kar rahe hain, media has to do less with that. But of course media have to do a lot with that, that what do people should talk about, but in what way they have to talk about, probably media do not play much role in that. Dear students, main aapko aage le jata hu isi discussion ko continue karte hue, aur aapko kuch further जो थ्योरिस्ट हैं वो इसके मुतालिक क्या कह रहे हैं उसके हवाले से मैं आपको मजीद थोड़ी सी इस पर लाइट शेड करना चाहूँगा. फॉर इंस्टेंस के जो एजेंडा सेटिंग थीरी है, इसकी हम मजीद क्वालिटीज और इसकी जो पार्स हो सकती हैं उनके हवाले से मजीद बात करते हैं. फॉर इंस्टेंस शाफी एंड बर्जर इन 1997 वो जब एजेंडा सेटिंग थीरी के हवाले से बात कर रहे थे, तो दे वर कंसीडरिंग इज अ वेरी गुड थीरी एंड वेरी प्रिवेलेंट थीरी इन इवन प्रेजेंट टाइम, बिकॉज दे थिंक दैट people do not have an option to see the things by themselves, because the world is now has become very global, where the distances of course are there, so you cannot reach to all the issues by yourself. So of course there is always a window through which you in fact watch the things. There is always a sort of microscope with the help of which you look at the various issues that are taking place, various problems or various events that are taking place in the world. So wo iske hawale se wo samajhte hain ki mass media ka jo agenda setting function hai, ye bada important function hai, aur isme jo iski theorizations hain wo kin grounds pe kehte hain ki bahut important hai. Number one, wo ek to ye kehte hain ki ye theory basically ek badi explanatory ek tarah se iske andar power hai. Ye in fact aapko ye batane ki koshish karti hai ki log mukhtalif issues ko kin tarikon se prioritize karte hain, तो उनकी जो प्रायोरिटाइज करने का जो मैकेनिज्म है या उनके जो प्रायोरिटाइज करने की जो फोर्सेस हैं, इन फोर्सेस के पीछे मीडिया मौजूद है और मीडिया इनफैक्ट उनको प्रायोरिटाइज करने में हेल्प कर रहा है. तो ये जो थ्योरी है बेसिकली इसके वाले से वो बात कर रहे हैं कि इस के पास ये एक कह सकते हैं कि एक एक्सप्लेनेटरी पावर इस थ्योरी के अंदर इनबिल्ट मौजूद है, जो इस चीज़ को एक्सप्लेन करती है कि लोग जब किसी इशू को प्रायोरिटाइज करते हैं, उसके साथ जो सेलियंस अटैच करते हैं, उसकी जो अहमियत जो किसी एक इशू को दे रहे होते हैं, तो ये जो अहमियत और ये जो सेलियंस है, दिस इज नॉट समथिंग दैट इज कमिंग अप फ्रॉम विद इन देम और फ्रॉम विद इन देयर ओन सिस्टम, रदर दिस इज समथिंग दैट हैज बीन गिवन टू देम बाय द मास कम्युनिकेशन आर मीन्स ऑफ मास कम्युनिकेशन. नंबर वन तो यहाँ पे बात बेसिकली ये है. दूसरी जो इसमें वो थ्योराइजेशन करते हुए बात करते हैं कि वो इनफैक्ट जो प्रिडिक्टिव पार ऑफ द मैस मीडिया है उसके हवाले से बात करते हैं कि ये जो थीरी है ये बेसिकली एक इसके अंदर एक इनबिल्ट प्रिडिक्टिव पार भी है. प्रिडिक्टिव पार से उनकी यहाँ पे क्या मुराद है, वो ये कि जिस तरीके से मीडिया एक तरह से प्रायोरिटाइज कर रहा होता है, या जिस तरीके से ऑडियंस अकॉर्डिंग टू द काइंड ऑफ कवरेज ऑफ मीडिया अबाउट पर्टिकुलर इश्यू जो प्रायोरिटाइजेशन हो रही होती है, उससे हमें ये पता चल सकता है कि मीडिया के कंटेंट्स की नेचर क्या बन रही है, क्योंकि अकॉर्डिंग टू द कंटेंट्स ऑफ द मीडिया लोग उन इश्यूज को सिग्निफिकेशन सिग्निफाई कर रहे होते हैं या उनके साथ कोई इंपॉर्टेंस अटैच कर रहे होते हैं. तो एक तरह से ये इस थ्योरी के अंदर एक इनबिल्ट इसके अंदर एक प्रेडिक्टिव पावर भी मौजूद है कि कंटेंट ऑफ द मीडिया उनको आप देख सकते हैं कि वो किस कदर पावरफुल है. मैं इसकी एग्जाम्पल देते हुए आपके सामने इस तरह से देख सकता हूँ
कि हो सकता है कि मीडिया के कंटेंट्स इतने डल स्टाइल के अंदर पोर्ट्रे किए जा रहे हैं या पेश किए जा रहे हैं कि जहां पर उनको आप प्लेस तो बड़ी इंपॉर्टेंट दे रहे हैं, स्पेस तो बहुत ज्यादा दे रहे हैं, लेकिन लोगों के जहनों में वो प्रायोरिटी सेट नहीं कर पा रहा मीडिया उसे खास इशू के हवाले से जिसको मीडिया शायद बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस दे रहा है। तो अब उसके साथ जो है जो चीज अटैच्ड, इट मींस के मे बी देयर इज प्रॉब्लम विद द पीपल एट टाइम्स वेयर दे आर नॉट कॉन्सेंट्रेटिंग ऑन सर्टन इशूज बिकॉज ऑफ रीजंस। फॉर इंस्टेंस कि आप एक बड़ी एफ्लुएंट सोसाइटी के अंदर अगर आप हैं और वहां पर आप सर्टन इकोनॉमिक इश्यूज को बात करते हुए उनको आप बड़ी इंपॉर्टेंस दें अपने मीडिया कंटेंट के अंदर, व्हाइल दे डू नॉट हैव एनी काइंड ऑफ इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स विद देम, तो पीपल विल नॉट लुक दोज इश्यूज एज द इश्यूज दैट कंसर्न देम। तो उनकी जो सेलियंस है वो इस इश्यू के साथ हो सकता है कि प्रॉपरली अटैच ना हो पाए। लेकिन अगर मैस मीडिया के कंटेंट्स की नेचर को इस किस्म की है कि इफ इट इज नॉट योर प्रॉब्लम स्टिल मीडिया आर देयर टू मेक इट योर प्रॉब्लम, तो दैट इंडिकेट्स द पावर ऑफ द मैस मीडिया ओवर द ऑडियंस। तो ये एक बड़ा अहम इशू है जिसमें मीडिया की जो पावर है उसकी जो कंटेंट्स की नेचर है वो लोगों की जो प्रायोरिटाइज है प्रायोरिटाइजेशन की जो कैपेसिटी है उसको अफेक्ट कर रही है। इसमें मजीद जो शाफी एंड बर्जर जो बात कर रहे हैं इसी थ्योरी के वाले से, इस पे मजीद वो ये कह रहे हैं कि दिस थ्योरी इज वेरी इकोनॉमिकल, रीजन बीइंग दैट नो कॉम्प्लेक्सिटीज आर इन्वॉल्व इन दिस थ्योरी, देयर आर अलॉट मेनी इंटरवीनिंग वेरिएबल्स बिटवीन द मीडिया एजेंडा एंड द पब्लिक एजेंडा, सो इसके दरमियान में जो रिलेशनशिप है देयर इज नथिंग मच दैट इज इंटरवीनिंग द रिलेशनशिप दैट एग्जिस्ट बिटवीन द एजेंडा ऑफ द पब्लिक एंड एजेंडा ऑफ द मीडिया। तो दे कंसीडर दैट दिस इज इजीली अंडरस्टैंडेबल अप्रोच, और इस अप्रोच के तहत आप अंदाजा लगा सकते हैं कि मासेस को किन लाइंस पे इस वक्त सोच रहे होंगे या किन चीजों के मुतालिक मासेस सोच रहे होंगे। तो यू कैन सी द मीडिया एंड देयर कंटेंट्स एंड देन ऑफ कोर्स गेस इट कि मासेस इन लाइंस पर इस तरह से सोच रहे होंगे। तो दे कंसीडर दैट दिस इज अ वेरी इकोनॉमिकल थ्योरी एंड वेरी अंडरस्टैंडेबल एंड दैट कैन हेल्प अस अंडरस्टैंड द होल सीन इन अ वेरी शॉर्ट टाइम। नंबर वन इस हवाले से उन्होंने ये बात कही है। फिर उसके बाद आगे की तरफ चलते हैं तो वो कहते हैं कि इसके जो थ्रेटिकल assumptions हैं बिहाइंड दिस थीरी, वो एक तो दे कंसीडर दैट दीज आर वेरी बैलेंस्ड एंड ऑफकोर्स दीज आर अनबायस्ड एट द सेम टाइम। सो इस थीरी के जो क्वालिटीज पेश किए जा रहे हैं कि वो एक तरह से प्रोडिक्टिव पावर भी उसके अंदर है, उसके अंदर जो है ना वो एक बैलेंस भी अवेलेबल है, उसके अंदर एक इकोनॉमी भी अवेलेबल है, तो ये चीजें जो हैं वो इनफैक्ट इसकी क्वालिटीज की फॉर्म के अंदर दिए जा रहे हैं। इसके अलावा एक और अहम बात यहाँ पर जो वो कंसीडर कर रहे हैं वो ये है कि जब ये थ्योरी इनफैक्ट एक्शन में आई है तो इनफैक्ट दैट हैज प्रोवाइडेड अ न्यू डायमेंशन टू द कम्युनिकेशन रिसर्च। अब कम्युनिकेशन रिसर्च के लिए एजेंडा सेटिंग एक बड़ा इंपॉर्टेंट थ्योरेटिकल फाउंडेशन के सूरत में नजर आ रहा है, एक थ्योरेटिकल पर्सपेक्टिव के सूरत में नजर आ रहा है, वेयर यू कैन कंडक्ट रिसर्च कीपिंग इन व्यू दिस थीरी, और इस पे बेस करते हुए आप बहुत सारे इश्यूज जो मैस मीडिया रिलेटेड हैं उनको आप डिस्कशन में ले आ सकते हैं और उन पे रिसर्च कंडक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा जो नेक्स्ट इन्होंने इस हवाले से बात की है मैस कम्युनिकेशन और मीडिया की जो इफेक्ट्स हैं सोसाइटी के हवाले से, और उसमें ये कह रहे थे कि दिस इनफैक्ट थीरी हैज एन ऑर्गेनाइजिंग पावर, इसको वो कह रहे हैं बिकॉज कि यू कैन देन ऑर्गेनाइज द एग्जिस्टिंग नॉलेज ऑफ मीडिया इफेक्ट्स ऑन सोसाइटी। तो आप अगर इस थीरी के पर्सपेक्टिव में इसको अगर आप देखें तो इस जेंडर सेटिंग थीरी जो है इसके अंदर जो ऑर्गेनाइजिंग पावर इन बिल्ट इसके अंदर मौजूद है वो आपको मैस मीडिया के जो इफेक्ट्स हैं उनको ऑर्गेनाइज करने में, जो एग्जिस्टिंग नॉलेज अवेलेबल है इस सब्जेक्ट के हवाले से उनको ऑर्गेनाइज करने में भी ये थ्योरी एक अहम रोल प्ले कर रही है। तो इनफैक्ट जो इस थ्योरी की क्वालिटीज और इसकी जो पॉजिटिव पॉइंट्स इस थ्योरी के हो सकते हैं वो इस फॉर्म के अंदर बाय शाफी एंड बर्जर ने इनको आपके सामने पेश किया है, और उनको अगर आप देखें तो ये थ्योरी एक बहुत ही वायबल मैस मीडिया इफेक्ट्स अप्रोच के तौर पर हमारे सामने आ रही है। जी डियर स्टूडेंट्स, मैं अब आपको इस डिस्कशन के बाद उस पॉइंट की तरफ ले जाता हूँ जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारे सामने इन द पर्सपेक्टिव ऑफ एजेंडा सेटिंग रिसर्च नजर आता है। वो इनफैक्ट ये है कि हु सेट्स द मैस मीडिया एजेंडा, या मीडिया का जो एजेंडा है वो कौन सेट करता है।
हम थोड़ी देर पहले बात ये तो कर चुके हैं कि मीडिया एजेंडा इनफैक्ट इज बिकमिंग द पब्लिक एजेंडा, आई मीन मीडिया आर इनफैक्ट सेटिंग द एजेंडा फॉर द पब्लिक, व्हाट इश्यूज आर इंपॉर्टेंट मीडिया आर इनफैक्ट लेटिंग दिस नो द पीपल एट लार्ज सो दैट पीपल नाउ देन बिकम यू सी वाइज ऑन सब्जेक्ट्स लाइक देम. और मीडिया जिस तरीके से जिस किसी एक इशू को इंपॉर्टेंट कंसिडर कर रहा है, दे फोर्स द मासेस टू टेक दैट इशू ऑन द सेम वे. अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात हमारे लिए ये है कि हु सेट्स दिस एजेंडा फॉर मीडिया. ये एक तरह से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के तौर पर हमारे सामने उभरता है. आमतौर पर जो मुख्तलिफ लिस्ट अवेलेबल हैं मैं उनको आपके सामने पेश करता हूँ कि जिसमें नज़र आ सकता है कि ये इंस्टीट्यूशंस जो हैं या ये पर्संस या ये एंटिटीज मीडिया के एजेंडा को अफेक्ट कर रहे होते हैं. लेकिन इसके साथ साथ हम एक जिसे आप कहते हैं इस पर थोड़ी सी मैं आपको डिस्कशन भी साथ में ले आने की कोशिश करूँगा जो मेनली जिसको कंसीडर किया जा सकता है कि ये वो हैं जो मीडिया का एजेंडा सेट करते हैं. उनकी मैं एक लिस्ट आपके सामने प्रोवाइड करता हूँ. तो उसमें जो हमारे पास मुख्तलिफ सोर्सेज हो सकते हैं जो मीडिया के एजेंडा को सेट करते हैं, उसमें जो पर्सनल एटीट्यूड्स एंड ओरिएंटेशन ऑफ द मीडिया वर्कर्स हैं, प्रोफेशनल रूटीन्स ऑफ द मीडिया प्रोफेशनल्स हैं, इस तरीके से जो कमर्शियल पॉलिसीज दैट आर देयर विद इन द मीडिया ऑर्गेनाइजेशन एंड ओवरऑल सोसाइटी में जो मौजूद हैं, इसके अलावा जो ओनरशिप पैटर्न्स किसी सोसाइटी के अंदर किसी एक मीडिया ऑर्गेनाइजेशन के अंदर पाए जाते हैं वो हैं, और इसके अलावा इकोनॉमिक पॉलिसीज भी ऑफ कोर्स बड़ी इंपॉर्टेंट हैं जो कि किसी मीडिया के एजेंडा को सेट करने में हेल्प कर रही होती हैं या अपना एक रोल प्ले कर रही होती हैं. लिस्ट डजंट एंड हियर जहां पर हमारे पास इकोनॉमिक पॉलिसीज पे बात खत्म हो रही है, बल्कि हमारे यहाँ एडवर्टाइजर्स जो हैं वो भी एक बहुत बड़ी फोर्स की सूरत में हमारे सामने आ रहे हैं जो मीडिया के एजेंडा को सेट कर रही हैं. इसके अलावा गवर्नमेंट्स और गवर्नमेंट के जो वेरियस फंक्शनरीज हैं, जो वेरियस इंस्टीट्यूशंस हैं, दीज आर ऑल्सो ऑफकोर्स प्लेइंग वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन सेटिंग द एजेंडा ऑफ द मीडिया. एंड नेक्स्ट इज द पब्लिक रिलेशंस प्रोफेशनल्स, ये भी मीडिया के एजेंडा को अफेक्ट कर रही होती है. मैं इस हवाले से अगर आपको देखें तो बहुत सारे आपको ऐसी पब्लिक रिलेशंस फॉर्म्स नजर आती हैं जो मीडिया को एक खास किस्म के इशू को सिग्निफाई करने के लिए कोशिशें कर रही होती हैं. मैं अगर आपको इसके हवाले से मुख्तलिफ दुनिया के डेवलप कंट्रीज के अंदर आमतौर पर ये ज्यादा नजर आ रहा होता है, बट स्टिल डेवलपिंग नेशंस आर ऑफकोर्स नॉट फ्री फ्रॉम दिस काइंड ऑफ मीनस दैट आर नाउ एग्जिस्टिंग इन द मीडिया इंडस्ट्री दैट आर इनफैक्ट हेल्पिंग मीडिया टॉक अबाउट सम पर्टिकुलर काइंड ऑफ इशू इन ग्रेटर डिटेल. फॉर इंस्टेंस मैं अगर आपको यूनाइटेड स्टेट्स की एग्जाम्पल दूँ तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा तादाद में लॉबिंग फॉर्म्स हैं जो मीडिया प्रोफेशनल्स पे मेहनत करते हैं कि मीडिया को एक लाइन दें किसी एक खास सब्जेक्ट किसी एक खास पॉलिसी पे बात करने के लिए, बिकॉज के मीडिया नॉट ओनली अफेक्टिंग द पीपल टू थिंक अबाउट सर्टन इशूज इन अ सर्टन फैशन, रादर दे आर अफेक्टिंग द गवर्नमेंट फंक्शनरीज इन मेकिंग देयर पॉलिसीज. जो लेजिस्लेशन कांग्रेस के अंदर या पार्लियामेंट्स के अंदर हो रही होती है उस लेजिस्लेशन को मीडिया अफेक्ट कर रहे होते हैं. जो कमर्शियल लेवल पे जो मुख्तलिफ लेवल पे डिस्कशंस हो रही होती हैं उन डिस्कशंस और डिस्कोर्सेज को भी मीडिया के डिस्कोर्सेज अफेक्ट करते हैं. तो ये जो इनफेक्ट मुख्तलिफ पब्लिक रिलेशंस कंपनीज हो गई, कॉरपोरेशंस हो गई, प्रोफेशनल्स हो गए, जो लॉबिस्ट फॉर्म्स हो गई, ये इनफेक्ट मीडिया को एक खास लाइन पे रखने की कोशिश करती हैं सो दैट दे शुड नॉट only be able to affect the minds of the people but they should be able to affect the policies of the government as well on those particular issues. So inka ek bada important role hai, that's why you see more than 4000 lobbyist firms are available only in Washington jo ke congressmen pe jo ke media professionals pe jo ke media ke jo major conglomerates hain un pe wo mehnat karke un पे एक खास किस्म की जो इश्यूज हैं उन पे ज्यादा रिपोर्ट्स जनरेट कराने की कोशिश करती हैं, ज्यादा ओपिनियंस जनरेट कराने की कोशिश करते हैं, और वो ओपिनियंस जो कि उनकी फर्म्स को या जिन लोगों ने उन फर्म्स को हायर किया हुआ है उनकी डिजायर्स को फुलफिल कर रहा हो. तो एक बहुत ही आप ये कह सकते हैं कि टेक्निकल बड़ा ही सीक्रेटिव काइंड ऑफ वर्क नजर आ रहा है हमें, और इसको यकीनन एक तरह से मीडिया के अंदर एक डिफरेंट वर्ड जिसको बाज लोगों ने इनविजिबल गवर्नमेंट्स की फॉर्म के अंदर भी लिया है कि दे आर इनफैक्ट द पीपल दोज हु अफेक्ट मीडिया एंड द काइंड ऑफ डिस्कशंस दैट द मीडिया आर मेकिंग दीज आर अफेक्टिंग द पॉलिसीज विच इज इनफैक्ट द पॉलिसी ऑफ विच लेटर बिकम द पॉलिसीज ऑफ द स्टेट.
अब जिन लोगों ने इसको इफेक्ट किया दे आर टोटली इनविजिबल, यू कैन नॉट ट्रेस देम हु दे आर, बट स्टिल दे आर अफेक्टिंग द पॉलिसीज, दे आर अफेक्टिंग द कांग्रेस प्रोसीडिंग्स, दे आर अफेक्टिंग द मीडिया कॉन्टेंट्स, एंड अल्टीमेटली दे आर अफेक्टिंग एंड इन्फ्लुएंसिंग द फ्यूचर ऑफ अ कंट्री। और फिर इन प्रोफेशनल्स के अलावा हमारे पास मुख्तलिफ जो इंटरेस्ट और प्रेशर ग्रुप्स हैं जिनके अपने डिज़ाइन होते हैं, वो भी मीडिया के एजेंडा को सेट करने में हेल्प कर रही होती हैं या मीडिया को फोर्स कर रही होती हैं कि किसी एक खास लाइन पे वो अपना प्रेशर ज़्यादा रखे। डियर स्टूडेंट्स, आपके सामने ये नज़र आया होगा आपको कि मीडिया का जो एजेंडा है उसके हवाले से आई हैव गिवन यू अ वेरी लॉन्ग लिस्ट ऑफ द पीपल, द ऑर्गेनाइजेशंस और द एलिमेंट्स दैट आर एग्जिस्टिंग इन द सिस्टम दैट अफेक्ट द ओवरऑल मीडिया पॉलिसीज, दैट अफेक्ट मीडिया टू थिंक अबाउट सर्टन इशूज इन अ सर्टन वे, किन इशूज पे किस तरह से फोकस किया जाने की ज़रूरत है, इसके हवाले से मैंने आपको चंद एक जो लिस्ट ऑफ एंटिटीज़ हैं उनके हवाले से मैंने आपको बताया। अच्छा, बाज अगर मैं इसको आप जनरलाइज फॉर्म के अंदर आप देखने की कोशिश करें तो सम ऑफ द जो एंटिटीज़ हैं वो आपको नज़र आते हैं कि विद इन द ऑर्गेनाइजेशन जो हैं वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे होते हैं। फॉर इंस्टेंस दोज हु आर द जर्नलिस्ट दे आर वर्किंग विद इन ऑर्गेनाइजेशन, द ऑर्गेनाइजेशनल पॉलिसीज हैं, ये दोनों मिलके मीडिया की जो फोकस है उसको सेट कर रही होती हैं। लेकिन देर आर सर्टन थिंग्स विच आर कह सकते हैं कि आउटसाइड द लिमिट्स ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन, जैसे आपके यहाँ जो ओवरऑल मुल्क की जो इकोनॉमिक पॉलिसीज हैं वो भी मीडिया के एजेंडा सेट कर रही होते हैं, कमर्शियल पॉलिसीज भी मीडिया का एजेंडा सेट कर रही होती हैं। सिमिलरली हमारे पास जो ओवरऑल हमारे पास एडवर्टाइजर्स हैं, दे आर नॉट फ्रॉम विद इन द ऑर्गेनाइजेशन बट स्टिल समवेयर आउटसाइड दैट ऑर्गेनाइजेशन, दे आर ऑल्सो अफेक्टिंग द पॉलिसीज ऑफ द मीडिया ऑर्गेनाइजेशन, और उनका किस एरिया पे फोकस ज्यादा होना चाहिए वो उनको इनफैक्ट सेट कर रहे होते हैं। तो देर आर थिंग्स विद इन द मीडिया ऑर्गेनाइजेशन दैट अफेक्ट द एजेंडा ऑफ द मीडिया, एंड सम ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन आर आउटसाइड द मीडिया ऑर्गेनाइजेशन दैट अफेक्ट दैम। मार्केट फोर्स एक बहुत बड़ी फोर्स है जिसका एक असरात होते हैं मीडिया के एजेंडा को सेट करने में। फिर इसके अलावा गवर्नमेंट फंक्शनरीज, जो इस किस्म की आपको मैंने लॉबिस्ट फर्म्स वगैरह बताएं, ये सारे इनफैक्ट अपना रोल प्ले कर रही होती हैं मीडिया के एजेंडा को सेट करने के लिए। मैं एक बड़ा खूबसूरत सा वाक्य आपके सामने पेश करता हूं जहां से आपको अंदाजा लगा सकते हैं कि जो बड़े इंपॉर्टेंट लोग होते हैं मीडिया ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, हम ये समझते हैं कि दे आर द पीपल दोज हु इनफैक्ट सेट द एजेंडा ऑफ द मीडिया, दोज हु इनफैक्ट पुट देयर ओपिनियन इन टू द मीडिया कॉन्टेंट्स, एंड दिस ओपिनियन इज देन कैरिड बाई द पीपल एट लार्ज, इवन द गवर्नमेंट फंक्शनरीज, इवन द स्टेट्स। So those who are putting their opinion and then bringing all of the people on that line, how big and how powerful they people are in fact that are working in such bigger and the powerful media institutions. Is sawale se main agar aapko quote karun ki once it was asked someone by someone to chief of staff in New York Times, jab usse ye kaha gaya ki kyunki you belong to a very big media institution and you are at the helm of affairs of all the media, you control the men and the kind of production that they are making and are then becoming part of the media organization, so you are a very powerful person. So he said a very remarkable sentence. He said that probably I don't think that I'm doing anything, I feel myself an intellectual prostitute who is being used by some very powerful institutions in the system because they have their interest in the system, they are very powerful and they influence me and my media and then put the things that are simply serving their interest. So the one who is sitting at the helm of affairs, he is saying anything like that probably he has less role to play in overall setting the agenda and putting opinion in the media contents, yeah, even contents ke andar facts hain unko kis surat ke andar pesh kiya jaye. तो नजर ये आता है कि जो लोग इनको कंट्रोल कर रहे होते हैं दे आर वेरी पावरफुल पीपल, एट टाइम्स जो एक्सटर्नल फोर्सेस हैं वो इतनी पावरफुल फोर्सेस के तौर पर सामने नजर आ रही होती हैं जो मीडिया के कंटेंट्स को, मीडिया के अंदर जो जिस चीज को किस चीज को कितना प्रायोरिटाइज करें, इन सब चीजों को अफेक्ट कर रहे होते हैं और वो एट टाइम्स विजिबल होते हैं। जैसे मैंने चंद एक एग्जाम्पल्स आपको उन इंस्टीट्यूशंस के मुतालिक बताई हैं और चंद एक ऐसी चीज़ें भी हैं जो कि इनविजिबल हो सकती हैं, मे बी दैट वी नॉर्मली यूज एज एस्टैब्लिशमेंट, मे बी द इंटेलिजेंस एजेंसीज ऑफ अ कंट्री, मे बी सम वेरी इनविजिबल प्रेशर ग्रुप्स, दोज हु आर देयर एंड हैव अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल टू प्ले इन द सोसाइटी बट यू कैन नॉट आइडेंटिफाई दैट दे आर द पीपल दोज हु आर एक्सर्टिंग प्रेशर ऑन अ पर्टिकुलर मीडिया
to work on some particular issue, but still they are there and they are exerting their pressure. You can see a lot many media organizations, they have different kind of policies. One media organizations have a different policies on one issue once they are located at different places. So ek akhbar, for instance, ki kisi ek khas ilake ke andar kisi ek khas issue par ek tarah se opinion rakhta hai, kisi dusre issue par kisi usi issue par kisi dusre ilake ke andar dusri opinion rakh raha hota hai. So this is all because of the kind of pressure namely the people of media, that people in the media come across, or media phir is pe different kind of theorization or different kind of focus iska ho raha hota hai. Dear students, main ab aapko international communication ke perspective mein zara ye batane ki koshish karta hu ki agenda setting role of the mass media kya ban raha hai. Is pe yakeenan aap bahut sare issues ke hawale se aap daily ye cheeze dekhte honge ki jo international media hai uska ek bada special focus hai. Aur international media jo ek foreign news agencies hain ya foreign media hai, inka jo local level pe media hai unke agenda pe bhi bahut important influence hota hai. For instance, whatever is being said by a very big international media organizations, the local level media organizations are usually influenced by that kind of opinion, and then they try to put the things on the same way or on the same track jisko ek international media basically dene ki koshish kar raha hota hai. That's why aap dekhen ki hum mainly lines ko follow kar rahe hote hain jo ki international level pe kisi jagah pe set hui hoti hai. आप इस हवाले से देख सकते हैं कि वॉर एंड टेरर के हवाले से जो इंटरनेशनल मीडिया ने जिस किस्म की थियोराइजेशंस की हैं, जिस किस्म का एजेंडा दुनिया के अंदर सेट किया है, जिस किस्म के फ्रेम्स लोगों के जहनों में फिक्स किए हैं, जिस किस्म का एक एब्सोल्युटली डिफरेंट ब्रेन दैट दे फिट इन द स्कल ऑफ द पीपल, यू विल फाइंड द सेम काइंड ऑफ रिफ्लेक्शन इवन आवर नेशनल मीडिया, इवन इन आवर लोकल मीडिया. तो व्हाई डज इट हैपन, व्हाई एंड हाउ डज इट हैपन. इन फैक्ट इसके पीछे वो जो इन्फ्लुएंस ऑफ द मैसिव इंटरनेशनल कंपेन्स जो चल रही होती हैं, जिस तरीके से वो इशू को ले रही होती हैं, स्मॉलर लेवल मीडिया ऑर्गेनाइजेशन के लिए ये बहुत मुश्किल होता है कि वो इनको काउंटर कर सकें बिकॉज ऑफ मैनी रीजन्स. नंबर वन, दे डू नॉट हैव दैट काइंड ऑफ सोफिस्टिकेटेड टेक्नोलॉजी विद द हेल्प ऑफ विच दे शुड बी एबल टू काउंटर टू द आर्गूमेंट्स एंड काउंटर टू द काइंड ऑफ फिल्म एंड काइंड ऑफ डॉक्यूमेंट्रीज दे आर मेकिंग एंड देन प्लेइंग इट ऑन द इंटरनेशनल मीडिया. नंबर टू, ये कि उनका बहुत सारे ऐसे इंटरनेशनल लेवल पे जो इश्यूज टेक प्लेस हो रहे होते हैं उन पे उन लोगों की एक्सेस नहीं होती बिकॉज ऑफ द लिमिटेड मैन पावर, बिकॉज ऑफ द लिमिटेड इकोनॉमिक रिसोर्सेज, एंड ऑफ कोर्स बिकॉज ऑफ द लिमिटेड रीच दैट दे हैव. तो जो इंटरनेशनल जो मेगा स्ट्रक्चर्स हैं उनके पास ये सारे रिसोर्सेज अवेलेबल होते हैं, मैन पावर उनके पास अवेलेबल होती है. तो स्मॉलर लेवल ऑर्गेनाइजेशंस चूंकि उनके इन चीजों का कंपटीशन में नहीं आ सकते, तो सिंपली देन दे आर फोर्स्ड टू फॉलो द काइंड ऑफ ओपिनियंस दैट आर बीइंग गिवन बाय द इंटरनेशनल मीडिया. फिर इसके अलावा जो एक और अहम बात है कि जो इन्वेस्टिगेशन के लिए आपको जो फैसिलिटीज चाहिए या किसी एक खास लाइन दैट हैज बीन सेट ऑन अ पर्टिकुलर सब्जेक्ट बाय द इंटरनेशनल मीडिया, कि उस लाइन को आप रिबट करने की कोशिश करें, उन लाइंस को आप निगेट करने की कोशिश करें, तो यू नीड टू हैव वेरी स्ट्रॉन्ग आर्गुमेंट्स अगेंस्ट दैट सो दैट पीपल शुड बी एबल टू बी कन्विंस्ड दैट योर आर्गुमेंट्स आर हैवियर देन द आर्गुमेंट्स ऑफ अ बिगर मीडिया ऑर्गेनाइजेशन. तो चूंकि वो जो इंटेलेक्चुअल कैपेसिटी एट टाइम्स लैक कर रहे होते हैं, हम अपनी जो एक्सपर्टीज हैं उस खास सब्जेक्ट के हवाले से वो हम लैक कर रहे होते हैं, तो हम उन आर्गुमेंट्स को और उन चीजों को जो कि इंटरनेशनल मीडिया दे रहा होता है हम काउंटर नहीं कर पाते. और काउंटर ना करने की वजह से हमारे पास सिर्फ एक ही रास्ता बचता है, वो ये कि फॉलोइंग द लाइन दैट हैज बीन सेट बाय द इंटरनेशनल मीडिया. सो इंटरनेशनल कम्युनिकेशन के अंदर ये एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू के तौर पर हमारे सामने नजर आ रहा है कि चूंकि इंटरनेशनल मीडिया बड़े मेगा स्ट्रक्चर्स हैं, बहुत बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, स्मॉलर ऑर्गेनाइजेशन के साथ कंपीट नहीं कर सकती. नंबर नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात यहां पर इस सूरत में नजर आती है कि जो फॉरेन और इंटरनेशनल जो कम्युनिकेशन के सोर्सेज हैं, ये किस तरीके से जो मीडिया एट लोकल लेवल और एट नेशनल लेवल वाले वो किस तरीके से लाइन फॉलो करने पे मजबूर करते हैं, तो एक बड़ी वजह उसकी बहुत सारी जो सोर्सेज हैं हमारे पास जो हमारे नेशनल लेवल पे इंस्टीट्यूशंस काम कर रहे हैं या लोकल लेवल पर जो इंस्टीट्यूशंस काम कर रहे हैं उनके जो मेजर सोर्सेज ऑफ न्यूज फीड हैं वो इनफैक्ट इन इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के पास हैं. इनकी जो लाइन है या इनका जो फोकस है वो इन फैक्ट्स अल्टीमेटली आर फोकस मान जाता है बिकॉज
the feeding channels are in fact in their hands, because they are the institutions that are in fact giving us information and filling the kind of stuff that we need to put on our paper. Ya phir agar aap television ke hawale se dekh rahe hain to wahan par humne jo 24/7 ek tarah se jab humne shuru kar liya to of course we have to fill the you see timeline jo ke ek point se dusre point tak. So chunki ye expensive business hai, you cannot produce everything by yourself, so you have to borrow a lot many things. So whatever you will borrow, of course you will borrow it from the international media, and then you will place it in different time slots. So uske andar aap to changes kam se kam nahi le aa sakte. So you always instead keep on following the agenda that has been set by the international organization. So bahut sari jise aap keh sakte hain limitations hame nazar aati hain. International media in fact un limitations ko exploit karte hue, unka fayda uthate hue, in smaller or national level media ke liye in fact agenda set kar raha hota hai, and then they are forced to follow it without having any other option available with them. Main abhi aapko thoda sa kuch jo lately kuch researches hui hain uske hawale se aapko thoda sa apprise karna chahunga on the agenda setting role of mass media. Kuch researches to is hawale se bade clearly baat kar rahi hain ki jo international level pe jis kisam ki opinions aur jis kisam ke issues par jo frames diye ja rahe hain unme in fact bada क्लियरली ये चीज एविडेंट है कि दीज आर अनबायस्ड अनबैलेंस्ड एंड द काइंड ऑफ पिक्चर दैट हैज बीन पोर्ट्रेट इज नॉट द ओरिजिनल पिक्चर दैट वाज देयर एक्चुअली ऑन द सीन. मैं अगर इसके हवाले से आपको रेफर करूं तो आपको जॉन पिल्जर को भी मैं आपको रेफर कर सकता हूं. हिज वेरी गुड डॉक्यूमेंट्री ऑन ऑन द वार यू डोंट सी, ये उसकी अपनी वेबसाइट पर भी अवेलेबल है. इवन यू पुट जॉन पिल्जर ऑन यूर गूगल और फिर आपको वहाँ पर उसकी साइट मिल सकती है, और वहाँ पे आप ये देख सकते हैं कि जहाँ पर बहुत सारे इंटरनेशनल लेवल पे जो जर्नलिस्ट हैं दे आर कन्फेसिंग के जो कुछ हमें इंटरनेशनल लेवल पे हमें एक एम्बेड करके फोर्स के साथ इराक भिजवाया गया था, जो कुछ हमने वहाँ से रिपोर्ट किया इनफैक्ट दैट वॉज नॉट द एक्चुअल थिंग दैट वॉज हैपनिंग ऑन ग्राउंड, रादर वी वर एट फॉल्ट एंड वी डिड नॉट हैव एनी अदर ऑप्शन except to be following the line that was set by the US forces over there. Similarly bahut sare jo analyst hain wo is cheez ko bhi admit karte hue wahan pe aapko nazar aayenge ki jahan par jo opinions in fact these were the built up opinions for which they were heavily paid by various institutions. To ye in fact bahut hi important baat hai ki jahan jab hum ye baat karte hain ki jo opinions hame media mein nazar aati hain wo mostly unbiased nahi rehti aur unke andar ek tarah se अनबैलेंस पाया जा रहा होता है, बायसनेस और पार्शलिटी उसके अंदर बड़ी ज्यादा नजर आ रही होती है. नंबर दो इसमें जो इंपॉर्टेंट बात यह है, जब हम एजेंडा सेटिंग रोल की बात करते हैं मैस मीडिया की, तो उसमें उन ममालिक के मुतालिक जिनके साथ हम एक तरह से डायरेक्टली फॉर इंस्टेंस वी आर नॉट अटैच विद दैम, रादर वी आर फाइंडिंग इंफॉर्मेशन थ्रू द वेरियस मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन, तो द काइंड ऑफ ओपिनियन दैट द मीडिया have towards those issues and those countries, this kind of thing we would be carrying for a longer period of time until unless we come across certain things jo ke otherwise nazar aaye, lekin jo picture hamare zehno ke andar un issues par jo hamare liye directly attached jinke sath hum nahi hain, un mumalik un places ke mutalliq jinke sath hum directly attached nahi hain, jab media unke mutalliq jab koi ek picture portray karta hai जिस किस्म की ओपिनियंस दे रहा होता है या जिस किस्म की फ्रेमिंग उनकी कर रहा होता है, तो वी यूजुअली फॉलो दोस फ्रेम्स, वी यूजुअली कीप आवर सेल्फ ऑन दैट ट्रैक विदाउट काउंटरिंग टू इट, इजंट बीइंग के प्रॉब्ली वी आर नॉट डायरेक्टली अटैच विद देम. जब किसी चीज के साथ आप डायरेक्टली अटैच्ड होते हैं तो फिर तो जो बात कुछ देर पहले मैं कह चुका हूं कि मीडिया डू नॉट टेल यू व्हाट टू थिंक बट व्हाट टू थिंक अबाउट, किस तरह से सोचना है मीडिया प्रॉब्ली इज अनएबल टू फोर्स यू ऑन दैट, बट दिस is possible in case you are not directly attached with that subject, in case you are not directly linked with that particular area, to phir aap un lines ko bhi follow karte hain that is being given by the media to you. So in fact ye jo dono tier of statement hai agenda setting ki, people do not think what media do not tell you what to think but what to think about, what to think about is always true but in certain cases media do tell you what to think and in case you are not directly attached with. जी डियर स्टूडेंट्स, मैं आज का जो हमारा एक डिस्कशन थी
एजेंडा सेटिंग रोल ऑफ द मैस मीडिया, उसके हवाले से हम डिस्कशन कर रहे थे। मैं एक टैग लाइन के तौर पर आपको आखिर में एक कमेंट की सूरत में आकर देना चाहूँगा कि आम तौर पर ये आर्गूमेंट बड़ा स्ट्रॉन्ग आर्गूमेंट के तौर पर नज़र आता है कि जर्नलिस्ट आर आल्सो अफेक्टिंग द एजेंडा ऑफ द मीडिया, बट इन प्रेजेंट टाइम वेयर वी हैव अ स्ट्रॉन्ग इन्फ्लुएंस, आई मीन द मीडिया ऑर्गेनाइजेशन पे बहुत जो ज़्यादा इन्फ्लुएंस है वो न्यूज़ सोर्सेज का है, न्यूज़ एजेंसीज का है, तो उनके सोर्सेस की जो इन्फ्लुएंस है उसकी वजह से मीडिया का जो एजेंडा है वो सेट हो रहा होता है। तो मैं इन लाइंस के साथ कि न्यूज़ सोर्सेज जो हैं दीज आर वेरी हैवीली अफेक्टिंग द एजेंडा ऑफ द मीडिया, एंड ऑफ कोर्स मीडिया के अंदर जो लोग काम कर रहे हैं दे आल्सो अफेक्ट द एजेंडा ऑफ द मीडिया, बट द रोल ऑफ द पीपल दोज वर्क विद इन द मीडिया ऑर्गेनाइजेशन इज अ लिटल लेस देन द न्यूज़ सोर्सेज। डियर स्टूडेंट्स, इन आर्गूमेंट्स के साथ मेरे आज के लेक्चर का इख्तिताम होता है। अगली क्लास तक के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।